हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ब्रीथ साउंड के बारे में। तो ब्रीथ साउंड टू टाइप्स की होती है, एक नॉर्मल ब्रीथ साउंड और दूसरी एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड। देखिए, नॉर्मल ब्रीथ साउंड में वेसिकुलर साउंड और ब्रोंकियल साउंड और ब्रंको वेसिकुलर साउंड देखने को मिलता है, जबकि एबनॉर्मल ब्रीथ साउंड में फाइन क्रैकल्स, कोअर्स क्रैकल्स, व्हीज और रोंकाई देखने को मिलता है। देखिए, ये वेसिकुलर साउंड है। यहाँ पर इंस्पिरेटरी फेज एक्सपिरेटरी फेज से ज़्यादा होता है और लो पिच साउंड सुनाई पड़ती है और ये सॉफ्ट साउंड होती है। और यहाँ पर देखिए, इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी में कोई गैप नहीं होता है। देखिए, ये साउंड ब्रोंकियल ब्रीथ साउंड की होती है। ये वेसिकुलर साउंड से लाउड होती है, तेज होती है, इसकी पिच हाई होती है और यहाँ पर एक्सपिरेटरी इंस्पिरेटरी फेज से ज़्यादा होता है और यहाँ पर गैप होता है इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी फेज के बीच में। देखिए, ये वी साउंड होता है। जैसे सीटी बजती है ऐसे ही इसकी आवाज़ सुनाई पड़ती है। ये सीओपीडी और एस्थमा के केस में सुनाई पड़ता है। देखिए, ये वीजिंग साउंड टाइप की दिखाई पड़ रही है। देखिए, ये क्रिकल साउंड है। सांस की नली में अगर सिक्रीशन होता है तब ये आवाज़ सुनने को मिलती है। ये आवाज़ वैसी ही होती है जैसे कि हम कागज़ को मोड़ते हैं। देखिए, ये स्ट्राइडर साउंड होती है। जैसे म्यूजिक की साउंड होती है वैसे ही इसकी साउंड होती है। इसकी साउंड लाउड होती है, हाई पिच होती है और ये साउंड किसी भी टाइप के अगर देखिए अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में ऑब्स्ट्रक्शन मतलब कि रुकावट होती है तब ये साउंड सुनाई पड़ता है। देखिए, ये साउंड प्लूरल रब के केस में सुनाई पड़ती है। इसमें देखिए, जब प्लूरा इन्फ्लेम हो जाता है, प्लूरा में इन्फ्लेमेशन हो जाता है तो वो एक दूसरे को रगड़ती है। तो ये रगड़न की आवाज़ देखिए इस टाइप से सुनाई पड़ती है, जैसे दो लेयर एक दूसरे को रगड़ रही हों।